जैसे कि आप चेन टाइट करते हो लेकिन फिर भी आवाज़ करती है कट कट की, तो उसमें दिक्कत क्या आती है, जो आपका अगला स्प्रॉकेट होता है वो ध्यान से देखिए आप कट रहा है कि नहीं कट रहा। कभी कभार होता है स्प्रॉकेट सही होता है लेकिन चेन ख़राब होती है। चेन चेक करने का तरीका ये है कि आप जब पहिया घुमाओगे, पहिया घुमाने पे ना एक साउंड आता है कट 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 कट, या आपकी गाड़ी में आ रहा है, तो इसके मतलब ये चेन ख़राब है। इसकी वजह से आपको चेन सेट चेंज कराना पड़ेगा। बहुत से मिस्त्री होते हैं, बहुत से मैकेनिक होते हैं, कहते हैं कि भाई इसका वो चेंज कर दो, इसका नाम क्या है, चेन लॉक, चेन की आगे स्प्रॉकेट चेंज कर दो, चेन लॉक चेंज कर दो। भाई उससे खाली टेम्परेरी होता है, 5 एक से ज़्यादा 1-2 दिन चलता है, फिर उसके बाद ख़राब हो जाता है। आपकी साउंड ऐसी आ रहा है तो आप प्लीज़ चेंज